हेलो गाइज, वेलकम टू न्यू वाला वीडियो। तो आज मैं बता दूं, आज मैं जा रहा हूँ अपनी गाड़ी सही कराने। और मैं अपनी गाड़ी को बहुत दिन हो गया सर्विस कराए हुए, जो जब से इंजन का काम कराया था सर्विस कराए नहीं, और आज जा रहे हैं सर्विस कराएं। तो बने रहिए वीडियो के साथ और चलते हैं। टेंशन का ना गाड़ी नहीं बनवाना चाहते हैं। हम आ गए हैं, देखो चाय दुकान हम लोग का अड्डा है और मेरी कल्लू ये खड़ी जो यार बहुत ज़्यादा इंजन सर्विस हो रहा है वो है। और ये रहा चाय दुकान जहाँ हम लोग बैठते हैं, ये कुर्सी लगी रहती है 3-4। आज बिल्कुल ही टकाटक कर देना, ऐसे कि जैसे नई गाड़ी चलती है वैसे चलनी चाहिए इसको। सही है ना? तो ऐसे फिर धूप में काम करे, इससे अच्छा पीछे छाया में काम कर लिया करो। वहाँ पे नहीं है, 2 दिन का काम और रह गया। वो ईंटें पड़ी है ना। हाँ हाँ हाँ, अच्छा 1 तारीख को चालू कर देंगे। 1 तारीख को।